अस्सलाम वालेकुम। फुली ऑटोमेटिक मशीन किस तरह से काम करती है। सबसे पहले हम इसका पावर का बटन ऑन करें। मैंने इसमें कपड़े डाले हैं और सर्फ भी डाल दिया, ठीक है। इसमें पहले से प्रोग्राम बने होते हैं, आप जो सा मर्ज़ी प्रोग्राम लगाएं इसमें, ठीक है। आप पहले से प्रोग्राम लगा सकते हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी मर्ज़ी का प्रोग्राम लगाऊँ, ठीक है। लेकिन ये देखिए प्रोग्राम पहले से लगे होते हैं, आप जो सा मर्ज़ी हैवी, नॉर्मल, जेंटल, तो फिर आप स्टार्ट करें तो ये वहीं से स्टार्ट हो जाएगी, पानी आना शुरू हो जाएगा। मशीन को बंद करें तो अपना काम करेगी। लेकिन मैंने अपनी मर्ज़ी का प्लान लगाना है, तो इसलिए फिर मैंने वॉश में आई हूँ 15 मिनट लगाए हैं। रिंस मैंने 2 बार लगाया है। स्पिन को मैंने किया 5 मिनट और वाटर लेवल किया है मैंने 6 पे, ठीक है। ये टोटल लग गया 44 मिनट, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, मैंने ये इसको लगा दिया और ये स्टार्ट का बटन दबाया जी और पानी आना शुरू हो गया। अब अपने काम करें, मशीन को बंद करें और ये मशीन खुद ब खुद ही बंद हो जाएगी, ठीक है। और अगर आपको लगे कि वाटर लेवल पता नहीं कम तो नहीं, कहीं आप भूल जाएँ, तो आप पास का बटन दबाएँ। और ये पास का बटन दबाया मैंने और देखा मैंने कि वाटर लेवल कितना है, तो वो 6 ही था। फिर मैंने कहा ठीक है, तो फिर मैंने उसको स्टार्ट का बटन दबाया। मशीन अपना काम कर रही है और अगर ये मशीन वॉश कर रही है ना, तो वो वॉश का बटन वहीं से वो 15 मिनट ब्लिंक हो रहा है बार-बार। फिर नेक्स्ट आएगी रिंस पे, तो वो रिंस ब्लिंक होना शुरू हो जाएगा। फिर आएगी स्पिन पे, तो स्पिन ब्लिंक होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद फिर ये ऑफ़ हो जाएगी मशीन, ठीक है। तो आपको पता होगा ये बाकी काम इसने कर लिए हैं। तो ये माशाल्लाह से बहुत अच्छा काम करती है। एंड थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।